जल्दी बताओ इस लड़के की बिल्ली कहाँ है, वरना मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। अंकल, मैंने इनकी बिल्ली नहीं चुराई है। आप चाहे तो मेरा घर देख सकते हैं। बनो, जल्दी से घर से निकलो। अरे ये तो खरगोश है, तुम जा सकते हो। इसका मतलब तुमने चोरी नहीं की है। जल्दी बताओ तुम्हारे घर के अंदर क्या है। अंकल, मेरे घर में सांप है। क्या तुम सांप रखते हो? मुझे तो भरोसा नहीं हो रहा है, जल्दी से दिखाओ। अरे वाह, ये तो असली का सांप है। बेटा मुझे सांप मत खिला देना, मैं जा रहा हूँ। लास्ट में तुम बच्ची हो। जल्दी बताओ तुम्हारे घर के अंदर क्या है। लेकिन उसे देखने से पहले आप लोग बताओ, आपको पैसा चाहिए या मम्मी का प्यार? मम्मी को प्यार करने वाले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में आई लव मम्मी जरूर से लिख दें। यही तो है मेरी बिल्ली। लेकिन जैसे ही आप वीडियो को लाइक करोगे और चैनल को सब्सक्राइब करोगे और अपने मोबाइल को उल्टा कर